आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां लोग जाने से भी डरते हैं? कांगो सेंट्रल अफ्रीका में स्थित दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि इसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 500 मिलियन एकर्स में फैला हुआ है और इस जंगल में 10,000 से ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। ये जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक भी है, क्योंकि यहाँ पर 400 प्रकार के स्तनधारी और 1000 प्रकार के खतरनाक पंछी और कई अजीबोगरीब प्रजातियां मिलेंगी जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। और कांगो जंगल को पृथ्वी का दूसरा लंग भी कहा जाता है, क्योंकि यह पूरी दुनिया के ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के कार्बन सिंक का 25% कंट्रीब्यूट करता है और ग्रीन हाउस गैसेस को अब्जॉर्ब करके क्लाइमेट रेगुलेशन में मदद करता है।